सर्दियां आते ही हम सबको जुकाम बुखार का खतरा सताने लगता है। ऐसे में अगर ये बीमारी हमारे नवजात शिशु को लग जाए तो उनके लिए ये काफी नुकसानदायक हो सकता है। सर्दी या जुकाम बच्चों को होने वाली एक आम बीमारी है क्योंकि उनमें प्रतिरोधक क्षमता कम होती है, यानी बच्चों की इम्यूनिटी पावर काफी कम होती है। मौसम में थोड़ा सा बदलाव उन्हें इस बीमारी की चपेट में ला सकता है। खासकर नवजात शिशुओं को जिनका हाल ही में बाहरी मौसम से परिचय हुआ हो, क्योंकि नवजात शिशु केवल नाक से ही सांस ले सकते हैं। सर्दी की वजह से उनकी सेहत जल्दी बिगड़ जाती है। अगर इन सर्दियों में आपके बच्चे को हो जाए खांसी जुकाम तो आप अपनाएं हमारे घरेलू उपाय। अगर आपके बच्चे की सर्दी की वजह से नाक बंद हो गई है और उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो दिन भर में 2 से 3 बार उसे नमक का पानी पिलाएं। इससे फायदा मिलेगा क्योंकि नमक का पानी बलगम को साफ करता है। सर्दी खांसी होने पर बच्चों को तरल पदार्थ ही देना बेहतर होता है। ऐसे में उन्हें सूप, गर्म दूध, चॉकलेट, हल्का गर्म पानी, नमक का पानी आदि पिलाएं। ये ऐसे पदार्थ हैं जो बच्चों को बलगम से छुटकारा देना। सर के नीचे तकिए को रखने से आराम मिलता है। उसी प्रकार जब आपके बच्चे को जुकाम हो तो उसके सर के नीचे तकिया रखने से आराम मिलता है। उसी तरह जब आपके बच्चे को जुकाम हो तो उसके सर के नीचे तकिया रखें, इससे उसे सोने में आराम मिलेगा। जब आपके बच्चे की नाक बंद हो तो उसे नमी वाली जगह पर सुलाएं। ऐसा करने से उसकी नाक खुलेगी और नाक को खोलने का ये तरीका नायाब है। इसके लिए आप एक ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जब आपके बच्चे को बुखार हो तो उसे डॉक्टर को जरूर दिखाएं। 6 महीने से ज्यादा आयु वाले शिशुओं को एसिटामिनोफेन और इब्रोफिन जैसी दवाइयां दी जा सकती हैं। लेकिन अगर आपके बच्चे को ज्यादा एलर्जी है और उसका बुखार नहीं जा रहा है तो ये बेहतर होगा कि आप उसे अच्छे डॉक्टर को दिखाएं। सर्दी जुकाम के चलते बच्चे के गले में दर्द होना आम बात है, इसलिए उसे तरल पदार्थ का ही सेवन कराएं। 6 महीने से ऊपर के बच्चे को आप सूप या पुडिंग का सेवन भी करा सकती हैं, लेकिन इससे नीचे उम्र के बच्चों को इसका सेवन ना कराएं।